क्या आपने कभी सोचा है प्लेन्स पर लाइटनिंग का कोई असर क्यों नहीं पड़ता, जबकि ये प्लेन्स ही सबसे नज़दीक होती है आसमान के और इन पर ही सबसे ज़्यादा रिस्क रहता है बिजली के गिरने का। तो इसके मेजरली दो सिंपल से आंसर्स हैं। पहला, प्लेन की आउटर लेयर एल्यूमिनियम की बनी होती है जो कि इलेक्ट्रिक का एक बहुत ही अच्छा कंडक्टर होता है। इसीलिए जब बिजली प्लेन पर गिरती है तो उसको एक कंडक्टिंग पाथ मिल जाता है पास होने के लिए। इसीलिए लाइटनिंग में प्लेन को कोई नुकसान नहीं होता। और इसका दूसरा रीजन आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, किसी भी कंडक्टर के सेंटर में इलेक्ट्रिक फ्लो 0 होता है और जो चार्जेस होते हैं उसके सरफेस पे मूव करते हैं। इसीलिए प्लेन के अंदर बैठे लोगों पर बिजली का कोई असर नहीं पड़ता।